हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं अमृत मिश्रा और आज की वीडियो में मैं आपसे चर्चा करने वाला हूं कि यदि आप लोग कहीं पे भी टाइपिंग कर रहे हैं और आपको टाइपिंग टेस्ट देने की इच्छा है कि हमारी टाइपिंग किस पोजीशन तक पहुंची, इसे चेक करना है आपको। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें, आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाने वाले हैं। मैं इस वीडियो में आपको टॉप 3 साइट्स बताऊँगा जिस पे देश भर के सभी लोग टाइपिंग टेस्ट दे दे के पता करते हैं कि उनकी टाइपिंग किस तरीके से चल रही है। तो चलिए दोस्तों, टॉपिक को शुरू करते हैं। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के मामले में नंबर 3 पे जो साइट आती है, और ये सारे ऑनलाइन टाइपिंग के लिए हैं, तो आपको अपने पीसी में सबसे पहले नेट कनेक्ट करके रखना है। और सबसे थर्ड नंबर पे जो साइट है वो है दोस्तों इंडिया टाइपिंग। तो आपको अपने पीसी में टाइप करना है सिंपली इंडिया टाइपिंग और गूगल पे लिख के सर्च कर देना है। जैसे आप इंडिया टाइपिंग सर्च कीजिएगा तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में ही लिंक मिल जाएगा इंडिया टाइपिंग का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इसकी ऑफिशियल जो साइट है वो खुल जाएगी। यहाँ पर आना है आपको टाइपिंग टेस्ट में, और टाइपिंग टेस्ट में भी आपको नीचे आना है यहाँ पर टाइपिंग एग्ज़ाम रेमिंगटन गेल, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और बेल्टॉन के एग्जाम में रेमिंटल गेल है, हो सकता है कहीं कहीं पे इन स्क्रिप्ट हो, तो आप उससे नीचे वाले ऑप्शन पे भी जा सकते हैं इन स्क्रिप्ट कीबोर्ड के लिए, लेकिन फ़िलहाल हमारा वो काम नहीं है। तो यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप करना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको अपनी टाइपिंग जो चेक करनी है, तो आपका जो बेल्टॉन में एग्ज़ाम होने वाला है वो 5 मिनट का होने वाला है, तो आप 5 मिनट यहाँ सेट कर दीजिए। यहाँ से कोई भी पैसेज आप सिलेक्ट कर लीजिए जो भी आपको चाहिए है, तो सब पे बारी बारी से सिलेक्ट करके टेस्ट दे सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपको कोई टेक्स्ट है जिसको यूनिकोड टेक्स्ट पैसेज में आपको यहाँ पे कन्वर्ट करना है, तो आप उसे लिख सकते हैं। आपको ये ज़रूरी नहीं है, आप यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद सिंपली स्टार्ट कर दीजिए टेस्ट। और यहाँ पर आप देखिए बैक स्पेस इनेबल रखना है तो इनेबल रखिए, डिसेबल करना है तो फिर आप मिटा नहीं पाइएगा गलती होने पे, तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। और ये हाईलाइट ऑटो स्क्रॉल है तो ये सिंपल बात इनेबल ही रहने दीजिए। तो अब आप यहाँ पे इजीली टाइप कर सकते हैं और ये पैराग्राफ आपको टाइप करना है। तो ये है हमारा पहला साइट। उसके बाद अब हम बात करते हैं दूसरे साइट के बारे में। दोस्तों, दूसरा साइट है दोस्तों हमारा टाइपिंग बाबा। जी हाँ दोस्तों, ये ऐसा साइट है जिसका ऐप भी मौजूद है, और मोबाइल से अगर आप टाइपिंग करना चाहें तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, तो आप उसे देख सकते हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए आपने टाइपिंग बाबा के ऑफिशियल साइट को ओपन किया। यहाँ पर आपको ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट वगैरह सारा चीज़ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए टाइपिंग टेस्ट का ऑप्शन में आपको जाना होगा हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल, तो आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली अपना नाम लिखना है, कितना मिनट का टाइपिंग करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पर रेमिंगटन गेल लेआउट सिलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर रैंडम वर्ड्स में यहाँ पर इतने सारे पैराग्राफ देखने के लिए मिल रहे हैं, आप किसी को भी लेके उसके बाद आप सिंपली यहाँ पर पैक स्पेस वगैरह इनेबल रहने दीजिए। और इसके बाद दोस्तों सेट वर्ड लिमिट, तो वर्ड लिमिट अभी मत रखिए। और एग्ज़ाम मोड प्रैक्टिस मोड दोनों में आप अभ्यास कर सकते हैं। एग्ज़ाम मोड में ही बेहतर होगा कि आप एग्ज़ाम मोड में ही टेस्ट देते रहें, और यहाँ पर आप इस तरीके से फिर टाइप कर पाएंगे। और यहाँ पे खास बात यह है कि बाय डिफ़ॉल्ट ये मंगल फॉन्ट में टाइप होने लगता है आपका। और बाद बाकी कुछ जगह पे आपको हो सकता है कि आपको अपने कीबोर्ड पे यहाँ पे जाके हिंदी लेना हो, उसके बाद हिंदी इनपुट 3 और यहाँ पर कीबोर्ड में रेमिंगटन गेल, तब जाके आपको टाइप करना है। तो ये साइट में ऑटोमेटिक ले लेता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा बात करें जो सबसे पहले नंबर पे जो साइट है जिसपे अभी बहुत सारे लोग टाइपिंग कर रहे हैं, वो है वेल्ट्रॉन का खुद का ऑफिशियल साइट। जैसे अगर आपको मान लीजिए कि आपको टाइपिंग करना है, हिंदी टाइपिंग का टेस्ट देना है, तो आप फिर यहाँ पे टाइप कीजिए हिंदी टाइपिंग टेस्ट वेल्ट्रॉन, इतना लिख के आपको सर्च कर देना है। जैसे आप सर्च कीजिएगा यहाँ हिंदी टाइपिंग टेस्ट मॉक लिंक आ जाएगा, और यहाँ पर आपको सबसे पहला ही लिंक यहाँ इस तरीके से लिखा हुआ नजर आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे कुछ लॉगिन यूजर आईडी या पासवर्ड लिखने की जरूरी नहीं है, आप सिंपली साइन इन कीजिएगा। ये वहाँ के इंस्ट्रक्शन के हिसाब से बता रहा है, और इसमें हर एक चीज़ आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि अगर वहाँ पे बैठने पे आपको कीबोर्ड वगैरह या कुछ भी इंटरप्ट हो, तो आप सिंपल सी बात है जो वहाँ के हैं अधिकारी उनसे संपर्क कर सकते हैं। और आपको 5 मिनट का ही टाइपिंग करना है, ये एकदम क्लियर है। तो नेक्स्ट पे जाइए, और यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको 5 मिनट का ही टाइम मिल रहा है। चलिए, तो आपको यहाँ पे सिंपल सी बात है
एक्सेप्ट वाले पे क्लिक कर देना है, आई एम रेडी टू बिगिन। उसके बाद आप यहाँ पे सिंपल सी बात है, यहाँ जो लिखा हुआ नज़र आ रहा है आप यहाँ पे टाइप कीजिएगा और यहाँ पे आपको कीबोर्ड सेटिंग करना पड़ेगा जैसा कि मैंने बताया था। तो यहाँ पे कीबोर्ड सेलेक्ट करके आप अपने कीबोर्ड को रेमिंगटन गिल कर दीजिएगा और उसके बाद आप इजीली यहाँ पे भी टाइप कर पाइएगा। इसके अलावा अगर आपको इंग्लिश टाइपिंग देना है तो इंग्लिश टाइपिंग के लिए भी आपको कुछ नहीं करना है, जब हो जाए टाइपिंग तो आप अंत लास्ट में सबमिट पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश टाइपिंग करना है तो बस आपको कुछ नहीं लिखना है, आपको यहाँ पे लिखना होगा इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट। जैसे ही आप लिखते हैं यहाँ पर इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, बेल्ट्रॉन, ये पहला लिंक ही आपको मिल जाएगा और ये भी सेम, इस पर क्लिक करके आप चाहें तो साइन इन करके फिर यहाँ पे आप नेक्स्ट कर दीजिए, यहाँ एक्सेप्ट कर लीजिए, फिर आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे उसके बाद आप यहाँ पर सिंपली इंग्लिश टाइपिंग कर पाइएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।